आप लोग एक बार इनके साथ इनका फोटो ले लीजिए। मेरा काम दिल्ली के पहाड़गंज एरिया के एक मेडिकल शॉप से प्रतिबंधित कफ सिरप बोरेक्स तकरीबन 116 नग और प्रतिबंधित नशीली दवाई थर्माडोल तकरीबन 120 कैप्सूल इनके कब्जे से मिला। प्रारंभिक पूछताछ में इन लोग ने गोलमाल, इसके अलावा पूरा जो अपना फ्लाईओवर के नीचे का पार्किंग पूरा उसमें पार्किंग करने के लिए हम उसमें पार्किंग व्यवस्था भी लगाएंगे। डोंगर गांव के साइड से आने वालों के लिए जो मंडी है, बड़ी गाड़ियों को ट्रैफिक का दबाव रहता है, उसमें लोगों की काफ़ी अनुमानित संख्या तकरीबन 1 लाख के आसपास रहती है। तो आप लोगों को जो हमारे जो प्रतिबंधित मार्ग है, राजनांदगांव पुलिस की सक्रियता और सजगता के चलते एक और सफलता हाथ लगी है। इसमें पीएस सोमनी का मामला है। पीएस सोमनी में कल हमारे साइबर सेल को एक सूचना मिली थी कि लाल रंग की एक स्विफ्ट कार है जिसमें कि नशीला पदार्थ हो सकता है। उस पर त्वरित एडिशनल एसपी संजय एंड सीएसपी गौरव इन्होंने लगातार नाकेबंदी की कार्रवाई कराई और इसमें हमारी जो सोमनी थाना की टीम है उन्होंने उस वाहन को चेक किया। चेक करने पे उसमें कुछ संदिग्ध सामान मिला और उसमें 4 लोग सवार थे जो कि बेसिकली दुर्ग के रहने वाले हैं। प्रारंभिक पूछताछ में उनके द्वारा ये बताया गया है कि इन लोग अजमेर गए हुए थे। अजमेर से वापस में दिल्ली में पहाड़गंज के एक होटल में रुके हुए थे और होटल से ही उन्होंने होटल से लगा हुआ एक गली में एक मेडिकल शॉप से जो प्रतिबंधित कफ सिरप है और जो कैप्सूल है उसको वहाँ से खरीदना बताया है। प्रारंभिक जानकारी के अनुसार उनके कॉल डिटेल के आधार पे अजमेर में होना पाया गया है और उसमें अजमेर का उनके पास प्रसाद भी उनके कार में मिला है। तो निश्चित ही समय रहते कार्रवाई की गई है जिसपे इतनी बड़ी चीज़ हाथ लगी है। इसमें तकरीबन 117 सीसी कफ सिरप है और तकरीबन 125 नग टैबलेट है और इनके द्वारा ये बताया गया था कि हम लोग 2 लोग हैं जो इसके आदी हैं, इसलिए हम लोग अपने यूज़ के लिए लेके जा रहे थे, लेकिन इतनी बड़ी मात्रा में लेके जाना यूज़ नहीं हो सकता। निश्चित ही इसका हो सकता है व्यापार व्यवसाय करते। इसके लिए हम लोगों ने दुर्ग पुलिस से भी अभी संपर्क साधा है, उनसे भी पूछताछ कर रहे हैं कि किसी मामले में वहाँ भी इनकी संलिप्तता है क्या। फिलहाल इसमें सोमनी में NDPS की धारा 8/22 के तहत अपराध पंजीबद्ध कर विवेचना में लिया गया है और चारों आरोपियों को भी जुडिशियल रिमांड पे न्यायालय रवाना किया जा रहा है।